क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे चारों ओर कितनी चीजें हैं जो भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं? जैसे कि पानी, जो धरती पर सबसे ज्यादा मौजूद है। हर साल हम लगभग 1.5 ट्रिलियन टन पानी का उपयोग करते हैं। फिर बात करें पेड़ों की, जो न केवल ऑक्सीजन देते हैं, बल्कि हर साल 2.6 बिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड भी सोखते हैं। और क्या आप जानते हैं कि हमारे समुद्रों में लगभग 230,000 प्रकार की मछलियां पाई जाती हैं? ये सभी चीजें हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा हैं। इसलिए जब भी आप बाहर जाएं, इन अद्भुत चीजों की कद्र करें।